नहीं यार हाँ इसके अंदर आते हैं मिसिंग चश्मा भूल गया क्या कुछ नहीं है इधर भी इधर इधर आओ वो पहन लो वो पहन लो चश्मा पहनो पहन के आओ पहनो चश्मा पहनो देखो आ रहा है क्या बरोबर पहनो तो इधर आओ इधर इधर से मस्त आ गया इसमें आओ इसमें अंदर चलो चल वीडियो बनेगी चलो कुछ है नहीं इधर।
हाँ यहाँ कुछ बचा ही नहीं है, यहाँ कुछ बचा ही नहीं है। बात कर ठीक ठीक। फोटो खींचो आपके मोबाइल से, आपके मोबाइल से फोटो खींचो, खाली फोटो खींचो, वीडियो तो मैं बना ही रहा हूँ ना। थोड़ा कैमरा पोछ लेना, ब्लर आता है ना। बेटा हाँ हाँ पूरा एक ब्लॉग बना दो ना। वही कर रहा हूँ। चलो फिर ये लोग ये वाला गिम्बल है ना, डीजे का बड़ा खुश होते हैं। हम लोग लाए थे ना तो सब अंग्रेज बोलते हैं डीजे डीजे वाह डीजे। शंकर भगवान को जलाओ लाइट। आवाज आवा आवा पहले आवा अरे नहीं जय भोले बाबा।
हाँ एक मिनट, क्या हुआ? ये है बजरंग बली। बजरंग बली नहीं बजरंगबली नहीं है, तो ये सब वही है। अच्छा, मतलब उनका एक कोई पाल लोग है, ऐसा बनाया हुआ है पहले। हाँ। देखा देखी चप्पल निकाल रहे लोग भी। तो वो निकालता नहीं है, निकाल दिया, आपने निकाला सब। बोलिए, हमारा फोटो लेना है। आइए। हमारा रवि भाई कैसा लगा यहाँ पे आके? बहुत मजा आया, आनंद आया? आनंद बिल्कुल आनंद। ये हमारे रवि भाई है। बड़ी ठंडक लग रही है। रवि भाई है, इनका सपना था, इन्होंने 2 साल पहले वादा किया था कि मुझे एलिफेंटा घुमाना। वादा करवाए थे। वादा करवाया था इन्होंने, मैं आज वादा पूरा किया, इनको यहाँ एलिफेंटा घुमाया। वडोदरा में इन्होंने वादा किया था, वादा करवाया था मुझसे। आज आके बहुत बड़ा अच्छा लगा, आनंद आया। आनंद आ 1 गया। घंटा पानी में, समुद्र में कैसा लगा? बहुत बढ़िया, आनंद आनंद हो गया, पंछियों को कैसे लगा दाना खिलाने में? बहुत मजा आया। अरे इनको पूछो आनंद आया कि नहीं आया, पगलाए थे ये घूमने के लिए इंडिया गेट। भाग रहे हैं। हाँ, इनको फोन आ रहा था कल। हाँ, इनको कल मोदी जी का फोन आ रहा था, बोलते हैं हमको अर्जेंट जाना है, तत्काल टिकट निकालो, मोदी जी बुला रहे हैं हमको। मोदी जी कल बुला रहे थे। जीजा हमारे वहाँ जूता पहनते हुए, वहाँ जीजा जूता पहन रहे हैं। स्वेटर निकल गया, उनको गर्मी लगने लगी, सुबह स्वेटर पहन के निकले थे घर से। हाँ, सुबह स्वेटर पहन के निकले थे, अभी इनको गर्मी लगने लगी, देखो स्वेटर हाथ में आ गया। ये हमारे जीजा के एकदम जिगरी दोस्त हैं, दुख सुख के साथी हैं। आओ आप भी आओ ना। चलो अभी बहुत है आगे। खंडित कर देना। बनाया हुआ है। यहाँ कुछ मतलब सीमेंट का और जरूरत पड़ा है। गाइड वाले लोग का धंधा खराब कर रहे हैं। बेचारे पहाड़ को ही काट के उसको आकार बनाया गया है पिलर का। गाइड वाले आ रहे हैं, वो लोग पूछ के जा रहे हैं कि गाइड चाहिए, लेकिन गाइड हमसे सीखे ना, हम तो रोज हमेशा का आना जाना हमारा। उनका धंधा खराब कर रहे हैं। हम लोग बचपन से आते जाते यहाँ पे। देखो ये भी शिवलिंग है, सब शिवलिंग खंडित कर दिए हैं। नहीं यार, यहाँ से नहीं सही आ रहा है, इधर से चलो, इधर आगे आगे चाहिए, सही आएगा। अरे प्रदीप भाई, चश्मा कहाँ से मिला यार? पहला नहीं, यूनिवर्सल है,
सबसे पहले तुमको पहनाया हूँ, यहाँ टोटका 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 करके रखते हैं ना। ये भाई व्यू कितना अच्छा आ रहा है। चलो तुम्हारा हो गया काम भारी, है ना। गुच्ची का है, कौन सा है? हाँ। और अंकल खाना ना खाए फोटो बना तो अरे पहनो ना। तो दोस्तों इनको वहाँ पे चश्मा झोल हो चुका है और इनको डाउट है कि लेडीज़ है। तो गाइज आप लोग बताइए कमेंट में कि ये चश्मा लेडीज़ है कि या जेंट्स है। बेटा आना पड़ेगा। कहाँ गए? कहाँ गए?จริงๆแล้วเนี่ยช้างจริงๆเมื่อก่อนมันอยู่ด้านหน้าแล้วก็อังกฤษพอมาปกครองคือโปรตุเกสให้ของขวัญอังกฤษโดยการยกเงินใบให้เพราะอังกฤษมาเห็นช้างก็อยากจะย้ายช้างกลับไปที่บ้านนั้นแต่ย้ายแล้วย้ายไม่ไหวก็เลยไปจดอยู่ไม่ไปจดที่เมืองไทยตอนนี้ไปตั้งอยู่ที่สวนสัตว์ पानी बोतल रखो। फोटो खींचो आपके मोबाइल से, आपके मोबाइल से फोटो खींचो, खाली फोटो खींचो। वीडियो तो मैं बना ही रहा हूँ ना, थोड़ा कैमरा पोंछ लेना, ब्लर आता है ना।
के बेटा देखा होगा सोच रहा है हाँ हाँ ठीक ठीक उन्होंने नहीं किया ये सब काम उसकी माँ समझ गई ये माँ समझ गई चलो वो जो ठंडा पी रहा है ना बस उसके ऊपर निशाना मार रहे लोग कौन सा कौन है छोटा पांडे है क्या पकड़ा भी वैसे ही आपने हम लोग आता नहीं रोता है रामू ए रामू उसको लगे रोहित चचा फिर एक बार फिर आएंगे लक्ष्मण है लक्ष्मण एक गिट्टी मारो उसको एक गिट्टी मारो ना खाली जोर से फिर से उधर भी कांड कर रहा है क्या हुआ उसका भी स्प्राइट नहीं आया था स्प्राइट से नहीं आया था फिर से दो गिट्टी दो गिट्टी दो उसको गिट्टी दो हाँ जबरदस्त ये साला 8 बजे चला गया छोड़ दो अब छोड़ दो एक बूंद भी नीचे नहीं गिर रहा है भाई एक बूंद भी नीचे नहीं गिर रहा है पूरा पी गया मेरे को भी अभी हड़काओ उसको भी हड़काओ हड़काओ उसको लच्छुआ है लच्छुआ लो थोड़ा हड़काओ ना उसको हड़काओ ना देखा नहीं फुल पट्टी दे रहा है उजले से कूदेगा तुम्हारे ऊपर जा नीचे मुंडी करके खड़ा हो जा करके प्रदीप जा करके खड़ा हो जा लो अब वहां से पिएगा ये तुमको टारगेट बनाया है वो गए तुम गए आज बैग में भर लेना उसको फिर से
फिर से लो लो एक डक्कर दो उसको, तो जुटे हड़का लगा दे। वो बाटली फेंक के मारेगा तुमको ना एक ही बार। क्या है देख लेते हैं। पानी लेकिन रहता है, लग रहा है बारिश और इसमें। चलो अभी और अभी पूरा हो गया। ये सब मिलेगा जो पूछ के हो, पूछ के तो आओ। ये लो 20 का होगा तो लेना, उससे ज़्यादा महंगा मत लेना। बैठे तो थे उधर।